अबे वाह यार, आज तो स्कूल की छुट्टी है। अरे लेकिन ये नीचे लॉलीपॉप का पैकेट किसका पड़ा हुआ है? एक काम करती हूँ, मैं ही ले लेती हूँ। चलो इसको फाड़ के देखते हैं इसमें क्या क्या निकलता है। अरे इस लॉलीपॉप के साथ साथ तो इसके अंदर नकली ओठ भी है और ये लॉलीपॉप भी बहुत ज्यादा टेस्टी है और इस नकली ओठ को भी लगाकर मजा आ रहा है और ये देखने में तो बिल्कुल असली ओठ लग रहा है। अरे लेकिन ये क्या, लॉलीपॉप तो बहुत जल्दी खत्म हो गया। एक काम करती हूँ, दुकान में यही दिखाकर लॉलीपॉप ले लेती हूँ। अरे दुकानदार वाले भैया, मुझे ऐसे ही लॉलीपॉप चाहिए। अरे 2 मिनट रुको बेटा। हाँ बेटा, लेकिन ये तुम्हें नीले कलर का ओट नहीं मिल पाएगा। अरे नहीं अंकल जी, मुझे ऐसे ही चाहिए। अरे तो बेटा, मेरे पास ऐसा लॉलीपॉप नहीं पड़ा हुआ है। एक काम करता हूँ, तुम्हारे नकली नीले ओट में लॉलीपॉप ही चिपका देता हूँ। अरे ठीक है अंकल जी।